ਉਹ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਿੱਥੇ ਉਦਾਤੀ ਡਰੋਨ ਜਿਹੜਾ ਡਿੱਗਾ ਸਾਡੀ ਫੌਜ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਤਮ ਕਰਤਾ ਸੀਗਾ ਪਰ ਉਹ ਇੱਥੇ ਡਿੱਗਿਆ ਇਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਜਗਬੀਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਮੇਰੇ ਕੈਬਨ ਸਾਥੀ ਪਕਤ ਜੀ ਮਿੰਦਰ ਪਕਤ ਜੀ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਜਾਣੇ ਸਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਲਈ ਆ ਸਾਡੇ ਮਾਨਯੋਗ ਮੁਖੰਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਡਿਊਟੀ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਸੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖਣ ਆਏ ਸੀਗੇ ਕਿ ਪਤਵਾਰ ਦਾ ਜਾਂ ਘਰ ਦਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜੇ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਪੂਰਤੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਕਰੂਗੀ ਉਹਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਏ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਥਰੂ ਮੇਰੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤੇ ਫੌਜ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਫਾਲੋ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰਨ ਉਦਾਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਬਲੈਕਆਊਟ ਜਦੋਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਬਿਜਲੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੱਜੋ ਉਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਚੰਦ ਚੱਲ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਔਖੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਭਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੀਆ ਫੌਜ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੀਆ ਉੱਥੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਆ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਾਸੀ ਨੇ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਚੜ੍ਹੰਦੀਤਾ ਦਾ ਖੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆਉ ਉਹ ਤਾਂ ਹੱਲ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੇ ਕਰਾਂਗੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਮੋਹਿੰਦਰ ਭਾਗਤ ਦੀ ਕਮੈਂਟ ਕਦਾ ਕਰ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਪਚਾਈ ਹੋਇਆ ਆਪ ਭੱਜ ਕੇ ਅੱਗ ਬੁਝਾਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਅੱਛਾ ਇਹ ਬਜਾਨੀ ਦਾ ਮੱਝਾ ਸੜ ਗਿਆ ਇਸ ਵਿੱਚ पाकिस्तानी फौज ने हमारे एक गुरु घर पे सिख टेम्पल पे जो हमला किया था उसमें एक सरदार गणवीत सिंह एक उनका बेटा है दोनों ही बहुत बुरी तरह जख्मी हुए कुछ लोग उधर मारे भी गए तो इनको इलाज के लिए इधर उन्होंने भेजा अमृतसर तो मैं अपने मुख्यमंत्री सरदार भगवंत सिंह मान जी के दे हुक्मान के अनुसार इनका पता लेने आया था और उनकी स्थिति ठीक है जो गरमीत सिंह है वो तो ठीक है खतरे में नहीं है बाद उनका जो बेटा है उसके हेड इजरी है दिमाग में सट लगी हुई है और एक बाजू भी उनकी काफी खराब होगी कटी गई है वो सीरियस है तो दोनों ही बातचीत तो हुई है दोनों को हाल चाल पूछा है तो कामना तो ये करते हैं गुरु रामदास जी के आगे कि ये लोग जम्मू से आगे पुंछ से आपके दर में आए हैं तो मेरी गुरु रामदास जी को रिक्वेस्ट है कि इनको को करना ठीक करना ये जो जंग है जो पाकिस्तान ने हमारे साथ पहले पहलगाम में पाकिस्तान के जो मुस्लिम टेरिस्ट थे उन्होंने अटैक किया अब जो वो कर रहे हैं हमारे जो सिविल के लोग हैं उन पे जो अटैक करना बहुत बुरी बात है और उन्होंने किया है और एक में जो बीती रात भी अमृतसर में और खासा में अमृतसर एयरपोर्ट पे काफी जगहों पे और हमारा बॉर्डर पे या नाले के अगे बल्लरवाल एरिया है उधर आम सामने फायरिंग हुई है इधर उन लोगों ने ड्रोन के साथ अटैक करने की बहुत कोशिश की है मेरा अपने फौज के जवानों को सलूट है उनकी जितनी भी शिफ्ट की जाए थोड़ी है जिन्होंने एक मिनट जिन्होंने जिन्होंने इतनी बहादुरी से हमें सेफ रखा अमृतसर को जो सेफ रखा और रात जो हमले हुए उनको नकार दिया तो पंजाब सरकार जो है पंजाब सरकार इनका इलाज जो फ्री करेंगी सिविल सर्जन मेरे साथ आए इनका इलाज हम फ्री कराएंगे कोई भी जो जख्मी हो गया जंग के बीच उनका इलाज कराएंगे हमने गुरु नानक हॉस्पिटल में भी कोई करीब से सौ बेड का प्रबंध किया है और अमृतसर में जितने प्राइवेट हॉस्पिटल हैं सभी को जो बोला गया है कि सभी ने कोई भी जंग के मैदान से कोई फौजी आ जाए कोई सिविल वाला आदमी आ जाए उनका फ्री इलाज जो करना है उनका पे जो है पंजाब सरकार करेगी जे हमारी तरफ से सरदार भगवंत सिंह मान जी की तरफ से मैं आपको बोलना चाहता हूँ लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं कल भी किसी ने लाइट जगाई थी उनके घर पे हमला हो गया और अमृतसर में भी ऐसे लोग देखे जा रहे हैं अपने घर की लाइटें ऑफ नहीं कर रहे और सड़कों पे घूम रहे हैं श्रे देखिए मैं लोगों को ये अपील करना चाहता हूँ कल बीते कल हमने मीटिंग की थी जे जंग का माहौल है हमारा जो दुश्मन है बहुत शैतान है और परोस में है तो सभी लोगों को जो हमारे जिला अधिकारी है उनकी बात माननी चाहिए जो हमारे फौज के अधिकारी हैं फौज के अफसर जो बोलते हैं उनकी बात जो माननी चाहिए रात को जब भी ब्लैक आउट हो जाता है तो सबको अपनी लाइटें बंद करनी चाहिए और सड़कों पे मत आओ क्योंकि किसी का नुकसान हो गया जैसे आप बोल ही रहे हो कि उन लोगों ने एक लाइट जगाई हुई थी तो उधर अटैक हो गया सो मैं सबको बेनती करूंगा भाई साहब बड़े हालात ख़राब है सब लोग फौज के साथ दिए, फौज का साथ दिए और जिला अधिकारियों की हर बात मानिए ता ही आप और आपका परिवार सेफ रह सकते हो जे आपने लाइटा आप वगैरह जगानी बंद ना कीजिए आपका कोई नुकसान हो गया तो कौन जिम्मेदार है सो so, जब ब्लैक आउट हो जाता है तो सभी लोगों को बेनती है चाहे दुकानदार है चाहे घरवाले है कोई भी है सभी को बेनती है कि वो अपनी लाइटें बंद कर दें और जैसे ही मतलब ब्लैक आउट हटता तो आप जगा लें तो मैं आपको सभी को बोलूंगा कि हम अमृतसर में रह रहे हैं अमृतसर के बॉर्डर के एरिया में रह रहे हैं सबको फौज की बात माननी चाहिए सबको हमारे जिलाधिकारियों की बात माननी चाहिए नहीं नहीं अभी जा रहा हूं तो अभी तो... जा रहे हैं अटारी, अटारी जा रहे है। हाँ ग्यारह बजे स्टार्ट करेंगे अटारी से स्टार्ट करूंगा उसके बाद आगे जो बॉर्डर के गांव है हमारे उधर जाएंगे लोगों को मिलेंगे और जिस एरिया में राति फैल हुई है उस एरिया में भी हम जाएंगे जाएंगे बॉर्डर पे रहेंगे हम अपने लोगों के साथ ही रहेंगे लोगों को कल्ला नहीं छोड़ेंगे सरकार लोगों के साथ है हम साथ है मैं साथ हूं हमारी गवर्नमेंट सरदार भगवंत सिंह मान की सरकार जो है इस औखी घड़ी में लोगों के साथ है और देश की फौज के साथ चट्टान की तरह खड़ी है